यूरिया में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा होती है। ऑप्शन है 26%, 36%, 46% और 60%। तो दोस्तों यूरिया में जो नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा होती है वो 46%। 46% जो ऑप्शन सी है दोस्तों, ये आपका राइट है। दोस्तों यूरिया का जो सूत्र होता है वो होता है आपका NH2CO NH2। दोस्तों ये यूरिया का सूत्र होता है NH2CO NH2। दोस्तों आपका अगला प्रश्न है, मुंह साफ करने के लिए किस प्रकार के मंजन का उपयोग करना चाहिए जिससे कि दंत क्षय रोका जा सके। ऑप्शन है अम्लीय दंत मंजन, क्षारकीय दंत मंजन, उदासीन दंत मंजन, सभी। दोस्तों मुंह साफ करने के लिए हमेशा क्षारकीय दंत मंजन का उपयोग करना है। क्षारकीय जो ऑप्शन बी है दोस्तों, यही आपका राइट है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा।